Everyone, welcome back to my channel Learn with Surabhi. So today I have got theme of the poem The Grasshopper and the Cricket. ये मेरी poem है The Grasshopper and the Cricket. On the Grasshopper and the Cricket जो कि जॉन कीट्स जिसके poet हैं. So let's have a look. The central theme of The Grasshopper and the Cricket by John Keats is the enduring and ever-present beauty of nature. सेंट्रल थीम जो इसका जो एक विषय वस्तु है सब्जेक्ट है द ग्रास ऑफ एंड द क्रिकेट जिसके पोइट हैं जॉन कीट्स जिनको कहा जाता था रोमांटिक पोइट और लव पोइट इज द एंड्योरिंग इसका जो विषय वस्तु क्या है इज द एंड्योरिंग एंड एवर प्रेजेंट ब्यूटी ऑफ नेचर एंड्योरिंग जो बहुत सहन करती है इसमें सहन शक्ति होती है एंड एवर प्रेजेंट और जो नेचर की जो ब्यूटी है यानी कि प्रकृति का सौंदर्य है वो एवर लास्टिंग होता है वो कभी खत्म नहीं होता स्पेशली एज एक्सप्रेस थ्रू इट्स कॉन्टिन्यूस म्यूजिक जिसको विशेष रूप से एक्सप्रेस किया गया है किससे उसके कॉन्टिन्यूस म्यूजिक से जो लगातार जो संगीत निकलता रहता है नेचर से उसके ऊपर ये आपकी थीम है द पोम डेमोन्स्ट्रेट दैट रिगार्डलेस ऑफ द सीजन नेचर सॉन्ग नेवर सीजेस ये जो पोम है कविता है ये डेमोन्स्ट्रेट करती है डिस्क्राइब करती है दैट रिगार्डलेस ऑफ द सीजन चाहे हमारा कोई भी सीजन हो समर्स और विंटर्स हो नेचर सॉन्ग नेवर सीजेस सीज हो द एंड होना नेचर का प्रकृति का जो संगीत है वो कभी खत्म नहीं होता व्हेन द बर्ड स्टॉप सिंगिंग इन द हीट ऑफ समर द ग्रास हॉपर टेक्स ओवर जब हमारा पहला सीजन में दिखाया गया है समर जिस टाइम पे बहुत ही भयानक गर्मी होती है और सारी चिड़ियाएँ भी गाना बंद कर देती हैं उस टाइम पे एक टिड्डा आगे आता है और वो अपना संगीत शुरू करता है तो जो उसका संगीत है प्रकृति का वो गर्मियों में भी टिड्डे के थ्रू चलता रहता है व्हेन विंटर साइलेंसेस मोस्ट लाइफ सेकेंड सीजन इज विंटर्स जब ठंड जो होती है वो लगभग पूरे लाइफ को पूरे जीवन को साइलेंट कर देती है चुप करा देती है सब लोग शांत हो जाते हैं द क्रिकेट सॉन्ग कैन स्टिल बी हर्ड ऐसे में क्रिकेट झिंगुर उसका गाना भी सुना जा सकता है तो ये दोनों सिंबल्स हैं ग्रास हॉपर इज द सिंबल ऑफ समर while that cricket is a symbol of winters. Now what is the summary? Nature's music never stops. Nature का प्रकृति का जो संगीत है वो कभी खत्म नहीं होता. There is always some creature keeping nature's harmony alive. इससे बताया गया है क्रिएचर कौन कौन से आए हैं इसमें आया है आपका ग्रास हॉपर एंड द क्रिकेट इसी तरीके से कुछ ऐसे जीव होते हैं जो कि नेचर का संतुलन बनाए रखते हैं उसकी हार्मनी सिंबलाइजिंग द परसिस्टेंस एंड परमानेंस ऑफ नेचर्स ब्यूटी और जो प्रतीक होते हैं कि कितनी ज़्यादा कॉन्टिन्यूटी होती है और परमानेंस कभी ना खत्म होने वाली वो परमानेंस मतलब होता है जो चीज़ कभी ना खत्म हो ऐसा नेचर का सौंदर्य उसको बनाए रखते हैं अपने संगीत से कोई ना कोई क्रिएचर्स another one is season change but beauty remains seasons change मौसम बदलते रहते हैं लेकिन सौंदर्य बना रहता है जैसे का तैसा even in the most extreme seasons scorching summer or cold winter चाहे एक्सट्रीम सीजन्स हो कितने भी पीक पे कोई भी आपका मौसम हो चाहे आपकी झुलसा देने वाली गर्मी हो या बहुत ठंडी सर्दी हो नेचर फाइंड्स अ वॉइस फिर भी नेचर को कोई ना कोई आवाज़ ऐसे मिल जाती है जो कि उसके संगीत को एटर्नल बनाती है हर सीजन में पोइट्री एंड इमेजिनेशन अब काव्य को लेकर के क्या कल्पना कर रहा है पोइट ये देखिए द पोम ऑल्सो सजेस्ट दैट लाइक नेचर पोइट्री कैन प्रोवाइड अटर्नल जॉय एंड सोलेस रिगार्डलेस ऑफ एक्सटर्नल सर्कमस्टेंसेस अब इस पोम में एक बात और बताई गई है कि जैसे प्रकृति है इसी तरीके से जो काव्य होता है हमारा वो हमें प्रोवाइड प्रदान कर सकता है इटर्नल जॉय का मतलब होता है अनंत और जॉय मतलब खुशी जिसका कभी कोई अंत ना हो एंड सोलेस एक सोलेस हमारे शांति देता है हमारे दिलों दिमाग को रिगार्डलेस ऑफ एक्सटर्नल सर्कमस्टांसेस चाहे हमारी बाहरी परिस्थितियाँ जो भी हों लेकिन जब भी हम किसी कविता को पढ़ते हैं तो हमें बहुत एक शांति मिलती है और एक बहुत ही ऐसा सुकून मिलता है जो कि इटर्नल होता है जो कि कभी खत्म नहीं होता की मैसेज अब इसका संदेश क्या है मुख्य संदेश क्या है नेचर्स म्यूजिक इज अनएंडिंग नेचर का जो म्यूजिक है वो कभी ना खत्म होने वाला होता है एंड कैन कम्फर्ट और जो आराम प्रदान करा सकता है एंड इंस्पायर ह्यूमंस थ्रू ऑल सीजन्स और जो इंस्पायर करता है जो प्रेरणा देता है प्रेरित करता है ह्यूमंस को पूरे सीजन्स में पूरे मौसम में सो दिस इज ऑल फॉर टुडे आई होप यू ऑल आर गोइंग टू लाइक माई चैनल सो फॉर सच मोर वीडियोज प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल लर्न विद सुरभि थैंक यू